मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये जॉब वाले पोर्टल में आप जाओगे और जॉब वाले पोर्टल पे जाके आप यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट पर क्लिक करोगे तो ये अभी अभी ऊपर सबसे जो हाईलाइट हो रहा है न्यू रिक्रूटमेंट 2020 सॉरी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट 2020 यहाँ पे लिखो शेड्यूल ऑफ स्टेज 3 एग्जामिनेशन टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ JSA। ये है, ये अभी अभी अपडेट आया है। मैं अभी क्लिक करता हूँ, क्या नोटिस है मैं आपको दिखाता हूँ। ये डाउनलोड हो रहा है। अभी जो जो रिज़ल्ट है वो आपको पता है कैंसिल कर दिया गया था। तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो कि स्टेज 2 और स्टेज 3 जो इसका एग्ज़ाम हुआ था वो क्वालिफाई कैंडिडेट्स को यहाँ पे इन्फॉर्म किया है इन्होंने। यहाँ पे ये लिखा हुआ है इंग्लिश में कि उसकी इनकी जो टाइपिंग वो ट्यूसडे को होने वाली है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो ट्यूसडे को इनकी टाइपिंग होने वाली है 16 फरवरी को। यहाँ पे आप टाइम भी देख सकते हो, रिपोर्टेड टाइम 8:30 है और 9:30 गेट क्लोजिंग टाइम है। एग्ज़ाम 10 बजे स्टार्ट होगा। और उसके नीचे आप देखो यहाँ पे लिखा हो डिटेल इंस्ट्रक्शंस along with evaluation criteria and list of candidates who have qualified the stage 2 1 and 2 examination will be uploaded on DDS website shortly। तो अभी कुछ दिनों में ही जो DDA की वेबसाइट पे है वो क्वालिफाइड स्टूडेंट जो टायर 3 के लिए क्वालिफाई करेंगे उनकी लिस्ट अपलोड की जाएगी और उनको ईमेल भी चला जाएगा, राइट। और यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि कोई भी रिक्वेस्ट डेट टाइम चेंज करने की एंटरटेन नहीं की जाएगी DDA की तरफ से, राइट। तो एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी, अभी अभी आई थी। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। आपको पता है मैं एग्ज़ाम काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा हूँ। मैंने एक डेवलपमेंट इसमें जितनी भी हुई है मैंने सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपने चैनल पे दी है। आई होप आपको अच्छी लगी होगी ये इन्फॉर्मेशन भी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब दिस चैनल। अगर आप पहली बार हैं तो लाइक जरूर लाइक कीजिए, राइट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।